लें जी, हम दोबारा इसी वीडियो को इसी पैनल को दोबारा यहाँ से स्टार्ट करते हैं। हीट शील्ड सेट होगी हुई है। अभी हम होम बटन जो है वो पहले फिक्स कर लें या फिर हीट शील्ड को फिक्स कर लें। पहले हीट शील्ड को कर लेते हैं, वो ज़्यादा सही रहेगा। इसको हम फिक्स कर लेते हैं। अभी ये फिक्स हो जाएगी। हीट शील्ड के जो स्क्रू हैं वो सेम है सारे, इसलिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आगे पीछे हो भी जाएं तो लें जी, हीट शील्ड जो है हमारी लग गई है। अब हम कैमरा असेंबल करेंगे। कैमरा हमारे पास नया है मौजूद यहाँ पे, इसको अब हम असेंबल कर लेते हैं। तो इसको असेंबल करने से पहले आपको कैमरे की एडजस्टमेंट करनी पड़ेगी, क्योंकि कैमरा जब आप लेते हो नया तो वो एडजस्ट सम टाइम नहीं होता। इसको पुराने वाला जो है उसकी एडजस्टमेंट के मुताबिक आप एडजस्ट कर सकते हो, लेकिन ये वाला जो है देखें सेम वैसे ही एडजस्ट हुआ हुआ है। इसको हम डायरेक्ट जो है पेस्ट कर देते हैं। थोड़ा सा हमें टेप चाहिए होगी, डबल टेप जो है वो ले लेते हैं, वो लगाते हैं। अब थोड़ी सी जब आप काम करो तो सही परफेक्शन के साथ करो, कहीं पे सेव बचत करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये बचत इतनी अच्छी बचत नहीं होती। अगर आप सोचते हो कि छोटी छोटी चीज़ें बचत कर लो, आप सही तरीके से करो काम, साफ़ सुथरा होगा और रिलायबल भी होगा और देर पा भी होगा। छोटे छोटे जो इशू आ जाते हैं बाज़ों का, वो फिर नहीं बाद में आएंगे, आपको क्लेम नहीं करेगा कस्टमर बार बार। तो वीडियो देखने के बाद अगर आप खुद रिपेयर करते हैं शुरू, तो उसके बाद कोई आपको प्रॉब्लम आती है किसी तरह की, कोई चीज़ आप डैमेज कर देते हैं या कुछ भी, तो वो उसकी गारंटी जो है वो आपकी अपनी ही है। मैं सिर्फ आपको दिखा रहा हूँ, मेरी इस तरह की कोई गारंटी नहीं है कि आपने कुछ सही किया या ख़राब किया। अब हम ये स्पीकर जो है ऊपर वाला एयर स्पीकर जो है वो हम लगाएंगे। कुछ चीज़ें जो हैं मिसिंग है इसकी, कैमरे के जो स्टैंड्स होते हैं वो मिस हैं, लेकिन अब हम यही यूज़ करेंगे जो है हमारे पास चीज़ें। तो इसको सही प्लेस कर लेते हैं। मैं सही टेबल पे नहीं हूँ, जो मेरी काम की टेबल है, इसलिए मैं भी थोड़ा डिस्टर्ब हो रहा हूँ और आपको भी आई थिंक सही वीडियोस का मज़ा नहीं आ रहा होगा। अच्छा, तो अब ये वाला जो था ना, यहाँ पे स्क्रू ऑन है, ये ऊपर वाले दोनों जो स्क्रू हैं वो दोनों सेम है, तीसरे वाला सेम नहीं है। ये नीचे आ गया था, मिसप्लेस हो गया था, लेकिन मुझे पता था कि कहाँ पे गया, ये कहाँ पे कौन सा आना है। ये छोटे वाला सबसे ऊपर आएगा अब लेफ़्ट साइड पे। एक दफ़ा हम देख लें कि कैमरा सही जगह पे है कि नहीं। कैमरा अब जी सही जगह पे है कि नहीं ये देखना था हमने, लेकिन कैमरा अपनी सही जगह पे मौजूद है और अब हम इसको एडजस्ट कर देंगे।
दैट्स इट। तो अभी हम फर्दर प्रोसेस की तरफ जाएंगे जो कि होम बटन का है। होम बटन को नीचे से आपने डालना होता है, ऐसे ऐसे। इसको सही पोजीशन पे एडजस्ट करने से पहले आपने जो डिजिटाइज़र के साथ इसका कनेक्शन है उसको साइड पे कर लें। यहाँ पे थोड़ा सा आपको केयर करनी होती है और ये बहुत फीलिंग के साथ करने वाला ये वाला काम है। ये आपने सही कर लिया तो समझें फिर सब ठीक है। इसकी जगह जब तक ठीक नहीं होनी ये आपको इशू देगा अटैच करने में इसको। अब भी आपने ये हो गया, कनेक्ट हो गया ये आपस में। अब इसकी जो सेफ्टी ट्रे है वो ऊपर लगाएंगे। इससे पहले हम बिट चेंज कर लें। अब हम लेफ़्ट साइड से शुरू करेंगे, राइट साइड से। मेरा जो राइट है, आपका वीडियो में पता नहीं लेफ़्ट है या राइट है। और फिर हम लेफ़्ट पे होम बटन को जो है हम स्क्रू को एंड पे करेंगे। इसको आपने फुल टाइट नहीं करना, फुल टाइट करके थोड़ा सा बैक रिवर्स कर लें इसको। अभी हमारा डिस्प्ले जो है वो कंप्लीट तैयार हो गया। अब हम इसको दोबारा से रीअसेंबल करेंगे पैनल के साथ। सबसे पहले हम बैटरी जो है वो डिस्कनेक्ट है। इसके बाद ऊपर से हम इसको पहले फ्रंट ये जो है इसको इस कनेक्शन को ऊपर से हम पहले लगाएंगे। आपने बहुत एहतियात से लगाना है, कोई ज़ोर ज़बरदस्ती यहाँ पे नहीं करनी। एक ज़ोर ज़बरदस्ती आपकी जो है वो पैनल की पिन जो है वो मिसप्लेस कर सकती है। इसलिए जो करना है यहाँ पे बिल्कुल फीलिंग के साथ और प्यार के साथ। अब हम लगाएंगे इसको, बैटरी कनेक्ट करेंगे और बंद करने से पहले अब हम इसको पावर ऑन करेंगे। एप्पल लोगो इस there। चल रहा है और अभी हम इसको चेक कर लेंगे सारा। अभी हम इसको जी सबसे पहले ये वाली ट्रे जो है फ्लेक्सिबल होम बटन की और बैटरी की, इसको हम लगाएंगे इसको इसकी जगह पे। यहाँ पे आपको बिट वही वाली चाहिए जो होम बटन वाली बिट है। इसको फुल टाइट ना करें ताकि रीएडजस्ट आपको करना पड़े तो आप इजीली कर लो। ओके, इसको हम थोड़ा सा रीएडजस्ट कर लेते हैं।
यहाँ पे आपको दूसरी बिट चाहिए अब। टूल आपके पास बहुत अच्छे होने चाहिए, कोई थर्ड क्लास और सस्ते से टूल ना यूज़ करें। अच्छे टूल होंगे आपको काम की फीलिंग भी अच्छी आएगी। अब ये हो गया बंद, कंप्लीट असेंबल हो चुका हुआ है। अब हम इसको करेंगे टोटल बंद करेंगे। इसको ऊपर से पहले ऐसे एडजस्ट करें और सबसे पहले ये वाली साइड जो है इसको टाइट करें बहुत प्यार से। बिल्कुल सही हो गया। अब हम बिट चेंज कर लें और आईफोन बैटरी कैमरा डिस्प्ले चेंज हो चुका हुआ है। अब हम इसके ऊपर एक टेम्पर्ड ग्लास भी लगा देंगे डिस्प्ले के ऊपर। जी ये काम हमारा हो चुका है सारा।